और जोर से। चलो भाई जोर से। चल भाई, चुप क्यों कर गई? अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो? उम्मीद करे ना कि सारे मेरा ठीक हो सब। दोस्तों, मैं आपका दोस्त मोहम्मद शाहिद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल शाहिद बर्ड ब्लॉग। दोस्तों, आज हम अपने सेटअप पे न्यू बर्ड्स लेके आए हैं। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। आप गैस करें कि क्या लाया हूँ। ये देखें, ये हमारे नए बर्ड्स हैं, वाइट डक। यार ये बहुत खूबसूरत हैं, बहुत अच्छे हैं। देखिए ये जोड़ा है। ये जो है ना हमारे कबूतर हो गए, ये देखें। ये हमारा बबर शेर है, वाइट लग का। पहले जो है ना इनको उधर छोड़ा हुआ था, अब जो है ना इस केज में छोड़ दिया। जो पैरट थे वो सेल कर दिए, अब सिर्फ हमारे पास पैरट रह गए हैं। यार ये डक जो है ना काटती भी है, वाइट डक। ये देखिए ये अभी खा रही है, काटती बहुत जोर से। खास तौर पर ये बच्चों को काटती हैं। अच्छा जी, जो है ना हमारा मकान कंप्लीट हो गया है, यानी कि छत जो है ना इसकी आरसीसी मुकम्मल हो चुकी है। मैं आपको एक मुर्गा भी लेके आया था, वो दिखाता हूँ। ये देखें, इसको जो है ना अभी अंदर बंद किया हुआ है, ये जो है ना बाहर निकल जाता है। अच्छा दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, एक प्यारा सा कमेंट्स भी कर देना। चलते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।